जब योगी सीएम होते हैं तो ऐसा ही होता है। देश के दूसरे राज्यों में मस्जिदों के लाउड स्पीकर से भले ही गूंजती होंगी अजानी और सड़क पर होती होंगी नमाजें, लेकिन जब बात योगी आदित्यनाथ के उत्तर प्रदेश की आती है तो यहाँ ना तो सड़क पर नमाज होती है और ना ही मस्जिदों के लाउड स्पीकर से अजान गूंजती है, क्योंकि यहाँ योगी जैसे सख्त मिजाज वाले मुख्यमंत्री हैं जिनकी सरकार ने सड़क पर नमाज और मस्जिदों पर लाउड स्पीकर दोनों ही बैन कर दिया है। कोई दंगा नहीं, कोई कर्फ्यू नहीं, दंगा भी नहीं, कर्फ्यू भी नहीं, और साथ साथ जितने भी बड़े बड़े माइक लगे हुए थे ना ऊपर, वे सब उतार करके रख दिए गए हैं। सड़क पे कोई नमाज नहीं होती है, अब कोई सड़क पे नमाज नहीं होती है। योगी सरकार के इस फैसले का असर भी दिख रहा है। जब यूपी के तमाम मस्जिदों से जहां लाउड स्पीकर उतार दिए गए, तो वहीं पिछले कई महीनों से सुर्खियों में छाए जिला संभल में तो अलविदा जुमा के दिन गजब ही हो गया, जहां विवादित मस्जिद की छत पर चढ़कर मौलाना को नमाज करनी पड़ी। संभल से आई इस तस्वीर को लेकर सोशल मीडिया पर भी तरह तरह की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। पूर्व आईएएस अफसर सूर्य प्रताप सिंह ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा, मुल्ला जी मस्जिद की छत पर खड़े होकर गला फाड़ रहे हैं। संभल में बिना किसी लाउड स्पीकर के हुई जुम्मे की नमाज, लाउड स्पीकर्स पहले ही हटा दिए गए थे। दीपक शर्मा नाम के एक यूजर ने लिख दिया, जी हां, संभल में मानक अनुरूप लाउड स्पीकर न होने की वजह से प्रशासन ने लाउड स्पीकर हटवाए तो मस्जिद का मौलाना मीनार पर चढ़ गया। दीपक नाम के वकील ने लिखा, उत्तर प्रदेश के जिला संभल में मस्जिदों से लाउड स्पीकर हटाने के बाद मौलाना द्वारा मस्जिद पर ऊपर चढ़कर जोर जोर से नमाज पढ़नी पड़ी। संभल धार्मिक व जाति हिंसा को लेकर वहां के मुसलमानों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। राजेश सिंह नाम के एक यूजर ने लिखा, जुमे की नमाज बिना लाउड स्पीकर के ही, जय हो महाराज की। संभल की मस्जिद से नमाज पढ़ते मौलाना की तस्वीर सामने आई तो सोशल मीडिया पर कुछ इस तरीके से प्रतिक्रियाएं भी आई। तो वहीं आपको बता दें कि इसी संभल से एक तस्वीर तो ऐसी भी आई जब वक्फ संशोधन बिल के विरोध के नाम पर एक मुस्लिम युवक बांह पर काली पट्टी बांधकर नमाज पढ़ने जा रहा था और जैसे ही पुलिस ने टोका तो तुरंत काली पट्टी खोलकर पुलिस को दे दी। यूपी से आई ये तस्वीरें बता रही हैं कि जब योगी जैसा सख्त फैसला लेने वाला मुख्यमंत्री हो तो उनके आदेशों का ऐसा ही पालन होता है। कहीं मौलाना को खुद ही चिल्लाकर नमाज पढ़नी पड़ रही है तो कहीं हाथ पर काली पट्टी बांधना भी भारी पड़ रहा है। योगी राज में उत्तर प्रदेश से आई इन तस्वीरों पर आपकी राय क्या है, कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने संभल मामले पर क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं। मुख्यमंत्री जी, आपने रोग हटाने की बात की, लेकिन कभी कभी ऐसा लगता है आप रोग ही हटाने की बात कर रहे हैं, क्योंकि जो बुलडोज़र चला है, आज नागपुर में चला है, यहाँ पर भी कोर्ट भी कहता है कि ये बुलडोज़र जस्टिस बंद होना चाहिए, लेकिन कोई बंद नहीं कर रहा। आज भी नागपुर में चला है, तो ये जब बुलडोज़र जस्टिस जब मना किया है फिर भी चल रहा है। देखो, जो न्याय मानते होंगे उनके लिए न्याय होता है। जो स्वयं न्याय को, कानून को अपने हाथों में लेते हैं तो बहुत बार कानून के दायरे में रह करके उनको सबक भी सिखाया जाता है। जो जैसे समझेगा उसको उसी भाषा में समझाना चाहिए। आप मुझे बताइए, कोई हिंसक बनकर के प्रहार करने के लिए आ जाए हमारे सामने और हम उसके सामने गिड़गिड़ाएं, ये नहीं। अगर वो हिंसक बन के आया तो उसको पहले उसकी हिंसा का प्रतिकार तो वहाँ पे करना पड़ेगा ना। आप कानून के दायरे की बात कर रहे हैं, फिर आपने कहा कि संभल पे आ रही हूँ मैं, आपने कहा कि संभल में 65 कुछ तीर्थ स्थल हैं, 64 और 18 की पहचान हो गई है। योगी जी अब बढ़ गए 54 तक पहुंच गई है। आप कितनी जगह खोदेंगे, कितने मस्जिद? जितने भी होंगे सब ढूंढेंगे, जितने भी होंगे सब ढूंढेंगे, सब निकालेंगे और दुनिया को बोलेंगे कि भगवान ने जिसको आंखें दी हैं वो आके देखो तो क्या हुआ था संभल में। देखिए, संभल एक सच्चाई है और मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं भाई आपको उपासना विधि की पूरी छूट है, कहीं भी आप बनाइए,
लेकिन आप तो इस्लाम के मुद्दों से ही भटक करके काम किए हैं। पर ये तो बन चुके हैं, अब ये बन नहीं चुके हैं। इस्लाम कहता है कि किसी भी हिंदू मंदिर या किसी हिंदू घर को तोड़ करके आपके द्वारा बनाई गई कोई भी इबादत गृह ये खुदा को स्वीकार्य नहीं है। क्यों आपने बनाई? आप तो इस्लाम के विरुद्ध आचरण कर रहे हैं। पर आप तो कानून के दायरे में हम रहकर कानून के दायरे में रह के सब काम कर रहे हैं। अगर कानून के दायरे में रह रहे हैं तो फिर आप मथुरा की बात क्यों उठा रहे हैं? मथुरा की वो बात तो, क्यों नहीं उठानी? मथुरा श्री कृष्ण की जन्मभूमि नहीं है क्या? पर वो तो अब कोर्ट में है ना। कोर्ट का ही आदेश पालन कर रहे हैं ना, तो अब तक तो वहाँ बहुत कुछ हो गया होता। तो अयोध्या, काशी, अब फिर मथुरा भी, और कितने देखिए, और? आप मुझे बताइए, सनातन हिंदू धर्म के जो महत्वपूर्ण स्थल हैं उन सभी स्थलों को हमारी विरासत के प्रतीक हैं। देखिए, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के नाम पे राजनीति बहुत सारे लोग करते संबल में होंगे। ही 65 निकाल रहे हैं आप, तो फिर 65 नहीं, वहाँ 68 सभी तीर्थों को हम निकाल रहे हैं। 54 से अधिक निकल चुके हैं और बाकी सभी को ढूंढ रहे हैं। शास्त्रीय प्रमाण उसके मौजूद हैं, उनको दिखा रहे हैं कहाँ कहाँ हैं। जिसने भी कब्जे किए होंगे उनको एक एक करके सबको निकालेंगे। कितने मस्जिद फिर निकलेंगे? मस्जिद, देखिए, सवाल मस्जिद का नहीं है, जितने अतिक्रमण होंगे वो अतिक्रमण हटेंगे। बीते साल रामनवमी के मौके पर बंगाल में जब काफ़ी हिंसा हुई थी, जब प्रदर्शन निकला था, इस बार भी बीजेपी कह रही है कि वहाँ रामनवमी में शोभा यात्रा निकाले जाएंगे। उत्तर प्रदेश में ईद और रामनवमी उसको लेकर क्या आपने कोई सख्त निर्देश दिए हैं कि हिंसा नहीं होनी चाहिए? देखिए, हम लोग समय समय पे प्रशासन के साथ बैठते हैं और पहले से ही इसके लिए एक SOP हम लोगों ने तैयार करके रखी हुई है। और उत्तर प्रदेश पहला राज्य है जिसने माननीय उच्चतम न्यायालय के ही निर्देशानुसार धर्मस्थलों के माइक को, जो उसके परिसर के बाहर आवाज़ आती थी, उसको कंट्रोल कर किया है या उसको उतारा है, कंट्रोल किया है इस संवाद के माध्यम से। आप मुझे बताइए कि उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में अगर हम कर सकते हैं तो बंगाल में क्यों नहीं हो सकता? यहाँ पर होली पर भी मस्जिद के ऊपर नहीं, टापलिन चला गया था। देखिए, अब रंग खेल रहे हैं तो हो सकता गया, तो उससे कोई अस्तित्व खराब तो नहीं हुआ किसी का। आप मुझे बताइए, पहले तो कभी नहीं हुआ था। नहीं, ऐसा नहीं है। आप मुझे बताइए, मुहर्रम में जुलूस निकलते हैं, क्या उनका झंडे की छाया मंदिर के आसपास या किसी हिंदू घर के ऊपर नहीं पड़ती है क्या? क्या उससे हिंदू घर अपवित्र हो जाता है क्या? ये सख्त निर्देश हैं कि भाई जिसको रंग से परहेज है उस पर मत डालना। लेकिन फिर भी पड़ गया है और प्रशासन उसको साफ करके फिर से नगाई पुताई कर दे रहा है। ये कौन सी बात है? क्या रंग बिरंगे कपड़े पहनते नहीं? हिंदू से ज़्यादा रंग बिरंगे तो मुसलमान ही पहनता कपड़ा। तो फिर रंग से परहेज क्यों? यानी तो दोहरा आचरण है ये तो। क्या रंग बिरंगी कपड़े पहने, लेकिन अगर रंग पड़ जाए तो हाय तौबा मचाते हैं? ये नहीं हो सकता है। ये दोहरा आचरण क्यों मचाते हो जी? अरे गले मिलो। बहुत सारे मुसलमानों ने रंग में होली खेली है। शाहजहांपुर में तो नवाब साहब की पूरी झांकी निकलती, शोभा यात्रा ही निकलती वहां पे। तो हमने महाकुंभ के दौरान भी देखा था कि कई मुसलमान आए थे। तो क्या दिक्कत है? हाँ, अच्छी बात थी। अगर कोई अपने को भारतीय मानता है, कुंभ तो सभी भारतीयों का है और आना चाहिए कुंभ में। मैंने तो कहा था जो भारतीय बनकर के आएगा, श्रद्धा भाव के साथ आएगा, उसका स्वागत है। महाकुंभ लेकिन अगर कोई किसी नकारात्मक मानसिकता के साथ आता है तो स्वीकार्य नहीं। जी।